वीडियो ट्रांजिशन बहुत ही कूल होने वाला है। किस तरह से इसे शूट करना है एकदम ध्यान से देखना। सबसे पहले तो आप लोग को एक वाटरप्रूफ फोन पाउच ले लेना है। वो फोन पाउच के अंदर हमें अपने फोन को डाल देना है। उसके बाद पहला शॉट पानी को मोबाइल के ऊपर फेंकते हुए कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड करना है। एंड दूसरे शॉट के लिए हमें अपने फोन को जमीन पर उल्टा करते हुए रखना है। रखने के बाद सिंपली वो मोबाइल के ऊपर पानी गिराते हुए सेकंड शॉट को भी रिकॉर्ड कर लेना है। उसके बाद सेकंड शॉट को रिवर्स करके दोनों वीडियो को मर्ज कर लेना है।